दीपक चौधरी जी, क्या लाए हैं आज? भाई साहब बहुत ही शानदार प्लॉट, 30 बाई 45 का प्लॉट है। 45 फ्रंट है ईस्ट फेसिंग का और 30 फ्रंट है नॉर्थ फेसिंग का। भाई साहब बहुत ही शानदार लोकेशन पे देख सकते हो, चारों माई बसावट के बीचों बीच नगर पालिका में कॉलोनी दर्ज है। ये वैशाली इंक्लेव के नाम से कॉलोनी है। ये पड़ेगी गोविंदपुरी मोदनगर में। मोदनगर मेट्रो स्टेशन मात्र 1.5 किलोमीटर। बहुत ही प्राइम लोकेशन, पक्की रजिस्ट्री मोटेशन के साथ दे देंगे भाई साहब। अधिक जानकारी के लिए दिए हुए नंबर पर संपर्क करें। नमस्कार।